back to my channel. My name is Pooja and my channel name is Indian Blogger Pooja. Hope आप सब बहुत अच्छे होंगे. So आज मैं करने वाली हूँ एक चैलेंज जिसका नाम है स्नीजिंग चैलेंज और अथर जो है वो यहाँ पे मेरा साथ देने वाला है. तो इसलिए मैंने जिस अथर को भी यहीं पे बिठा लिया. अथर भी ये स्नीजिंग चैलेंज जो है उसे पूरा करेगा, है ना अथर? राइट अथर? बोलो यस. तो स्नीजिंग चैलेंज के लिए जो मैंने सामान लिया है वो मैंने लिया है ईयरबड, पेपर की नोक, ये है देगी मिर्च, ये है ब्लैक पेपर. सी ब्लैक पेपर थोड़ा थोड़ा लिया है, मतलब ऐसा भी नहीं होना चाहिए ना कि बिल्कुल हार्म हो जाए. और इसके साथ मैंने लिया है हैंकी. तो इन सब चीज़ों का यूज़ करेंगे. देखते हैं कि कितनी स्नीजिंग जो है, कितने स्नीज जो हैं, छींके हैं, वो हम इस वीडियो के अंदर हमें मिलेंगी. तो जस्ट ये फ़न वीडियो था. ये चैलेंज आजकल बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, तो मैं सोचा कि क्यों ना मैं भी ये चैलेंज करूँ, एक्सपीरियंस करूँ कि कैसा लगता है. चैलेंजेस करने में ऑफकोर्स हमेशा जो है बहुत मज़ा आता है. तो यहाँ पे सबसे पहले स्टार्ट करते हैं देगी मिर्च के साथ. थोड़ा सा डर भी लग रहा है बिकॉज मैं मिर्च बिल्कुल भी कंज्यूम नहीं करती हूँ और नाक के अंदर जाना तो भगवानी वाले के. कुछ नहीं हो रहा, थोड़ा सा फैला लेती हूँ. आंख में और चला गया, नाक में तो गया नहीं. कुछ नहीं हो रहा मेरे को इससे. हालांकि मेरी नाक में गया है बट ऐसा कुछ भी फर्क पड़ नहीं रहा मुझे इससे. देन हम लेते हैं यहाँ पे काली मिर्च. Nothing. चलो let's start with this paper. से कुछ करिए. बहुत ज़्यादा गुदगुदी हो रही है और आंखों में आंसू आ रहे हैं. लेट्स ट्राई. वो थोड़ा सा यहीं पे लग रहा है तो उसे बहुत गुदगुदी हो रही है. Tears in my eyes. Let's try. मुझे लग नहीं रहा मुझे एक भी छींक आने वाली है. डुगू देखो, look at me. डुगू look at me. No cheek. Nothing. बस आंसू आ रहे हैं. ऊपर से मिर्च नाक में चली गई है, जलने लगा. बहुत जल रहा है. Let's try with this. आएगी एक भी छींक. एक तो आजा. कुछ नहीं हो रहा. मेरा स्नीजिंग चैलेंज भी रील होने वाला है. चलो लेट्स ट्राई विद दिस हैंकी टू.
शायद आने वाली है। हाई फाई। आई गॉट वन चीक। आंसू देखो मेरी आंखों में। लेट्स ट्राई विद दिस अगेन। एक तो आनी चाहिए थी। आपको ऐसे ऐसे करके अपनी नोज में गुदगुदी करनी पड़ेगी तभी आएगी। Maybe I'll get another one. नहीं आ रही। नहीं आई। मेरे से तो कुछ नहीं हुआ। मेरे से अगर आप लोगों में से भी कोई ट्राई करने वाला है तो उससे करना मत, क्योंकि मिर्च से कुछ फर्क नहीं पड़ा। लेट्स ट्राई विद दिस अगेन। आने वाली थी। अथर्व तो अपना लगा हुआ है। अब मुझे एक्सप्रेशन देख के लग रहा होगा कि चीख आने वाली है। आ नहीं रही पर नथिंग। नहीं आएगी मेरे ख्याल से। बस एक ही छींक थी और कोई छींक आने वाली नहीं है मुझे। एक और बार ट्राई करके देखती हूँ हैंकी से अगेन। कैसे है, लेकिन हाँ ये वाली चीज़ें थोड़े से और चैलेंजेस जरूर है ये, लेकिन हाँ ये भी है कि मजा आ रहा है। बस इतना ही, बिकॉज मेरे को जो मिर्च है ना, देगी मिर्च है, वो मेरे को यहाँ पे लग गई है और वो इतनी ज़्यादा जल रही है। आई कांट जस्ट टेल यू, बहुत ज़्यादा जल रही है, बहुत ज़्यादा। तो होपफुली आपको ये चैलेंज देखने में मज़ा आया होगा जितना मुझे करने में मज़ा आया। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन थैंक यू, बाय बाय।